आप भी चाहते हैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन पे आईफोन की तरह राउंड स्टोरी लगाना, रीमेंशन स्टोरी पे सॉन्ग प्ले करना और भी बहुत सारी सेटिंग्स हैं जो कि अगर आप चाहते हैं अपने फ़ोन पे आईफोन की तरह यूज़ करना, तो फ्रेंड आज की वीडियो आप सभी के लिए होने वाली है, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे अपने फ़ोन पे राउंड स्टोरी लगा सकते हैं, कैसे न्यू न्यू सेटिंग्स को अपने फ़ोन पे इनेबल कर सकते हैं। सबसे पहले क्या करना है, अपने फ़ोन पे हॉनिस्टा एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कैसे करेंगे उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। इससे पहले भी मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है जिस पे आपको बताया है कि आप हॉनिस्टा कैसे डाउनलोड करेंगे। तो मैं अभी लेटेस्ट वर्जन पे वर्क कर रही हूँ 10.2 पे, तो मैं आपको उसके बारे में बताती हूँ। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन में चले जाना है, इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन में चले जाना है। इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पोस्ट का, आपने पोस्ट वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्टिव द इंक्रीजिंग ऑफ द लिमिट ऑफ द 10 सेलेक्ट करके 20। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपका क्या होने वाला है कि अगर आप चाहते हैं एक फ़ोटो से ज़्यादा, जैसे यहाँ पे 11 फ़ोटो अपलोड हुई हैं, अगर आप 20 फ़ोटो भी अगर यहाँ पे अपलोड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। ये ऑप्शन भी आपके लिए यहाँ पे इनेबल हो जाएगा इस तरीके से, अगर आप ये ऑप्शन को इनेबल कर लेंगे। देन आपने अगेन जाना है, सेटिंग में जाना है, पोस्ट के ऑप्शन में जाना है। पोस्ट के ऑप्शन में जाने के बाद आप यहाँ पर से एक्टिव द डिज़ाइन एंड द न्यू ऑप्शन को भी आप यहाँ पर से इनेबल कर सकते हैं। देन आप स्टोरी वाले ऑप्शन में जाएंगे। स्टोरी वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एक्टिवेशन ऑफ द कमेंट ऑप्शन। अगर आप इसको इनेबल कर देंगे, इसको इनेबल करते ही क्या होगा, आपके फ़ोन पे कोई भी कमेंट अगर कोई करता है तो वो आपको शो होगी। किसी ने डिलीट भी कर दी अगर कोई कमेंट तो आपको वो भी शो होगी। तो आप यहाँ पर से कमेंट में जाकर यहाँ पर से किसी की भी कमेंट को देख सकते हैं। देन आपने यहाँ पर से बैक हो जाना है। बैक होने के बाद अगेन आपने सेटिंग वाले ऑप्शन में जाना है, इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन में जाना है, स्टोरी वाले ऑप्शन में अगेन जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्टिवेशन फॉन्ट एनिमेशन बैकग्राउंड ऑफ द डिज़ाइन एंड द स्टोरी। तो आप यहाँ पर से क्या कर सकते हैं, अपने फ़ोन पे स्टोरी पे भी एनिमेशन लगा सकते हैं। देन आपने यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एक्टिवेशन इनेबल टू वीडियो एंड स्टोरी एंड द स्टिकर्स के ऑप्शन को भी आपने यहाँ पर से इनेबल कर लेना है। कॉर्नर्स पर पुल स्टोरीज को भी आपने इनेबल करना है। वैलेंटाइन स्टिकर्स को भी आपने यहाँ पर से इनेबल करना है। देन आपने बैक हो जाना है। बैक होने के इस तरीके से आपने रिफ्रेश करना है। रिफ्रेश करने के बाद अगेन आपने अपने हॉनिस्टा एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करते ही आपने क्या करना है, यहाँ पर से आपने स्टोरी में क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद अगर आप किसी को भी यहाँ पर मेंशन करना चाहते हैं तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। आप मेंशन करेंगे तो आपको यहाँ पर हार्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा साइड पे। देन आपने यहाँ पर से बैक हो जाना है, सेटिंग वाले ऑप्शन में जाना है, इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन में चले जाना है, पोस्ट में जाना है। पोस्ट में जाने के बाद स्टोरी का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं 60 सेकेंड स्टोरी। आपने देखा होगा कि इससे पहले भी बहुत से लोग 60 सेकेंड की स्टोरी लगाते हैं, तो आप भी यहाँ पर से अगर इस ऑप्शन को इनेबल कर देंगे तो आप 60 सेकेंड की स्टोरी लगा सकते हैं। एक्टिवेशन द राउंडिंग एंड द कॉर्नर्स, आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने अपने फ़ोन पे कॉर्नर्स स्टोरी लगाई है। अगर आप चाहते हैं तो आप भी अपने फ़ोन पे कॉर्नर्स स्टोरी लगा सकते हैं इसको इनेबल करके। अगर आप किसी और की भी वीडियो या स्टोरी देखना चाहते हैं तो उसका भी आपको यहाँ पर क्या होगा, कॉर्नर्स में देखने को मिलेगी। जिस तरीके से मैंने आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ, आपको भी कुछ इस तरीके से सारी जो हमारे और लोगों की जो वीडियोस हैं वो भी आपको कॉर्नर्स में ही देखने को मिलेंगी। देन अगेन आपने यहाँ पर से क्या करना है, बैक हो जाना है। बैक होने के बाद अगेन आपने हॉनिस्टा एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन में, सेटिंग में सीक्रेट ऑप्शन में, स्टोरी के बाद आपको चले जाना है डायरेक्ट ऑप्शन में। सो इन्फो बटन ऑफ द टॉप ऑफ द डायरेक्ट पेज को आपने इनेबल कर देना है। इससे क्या होगा कि क्या कहते हैं, आपका जो टॉप है वो दिखाई देगा। देन आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पिन का, आपने पिन वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है। तो आप किसी की भी जो चैट है उसको यहाँ पर से पिन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगी कि आप कैसे करेंगे। इसको इस तरीके से बैक करना है। बैक करने के बाद अगेन आपने जाना है और पिन वाले ऑप्शन में जाके आप यहाँ पर से पिन कर सकते हैं किसी की भी चैट को। सेट टू पिन, तो मैंने इसकी अपनी चैट को पिन कर दिया। तो आप भी इस तरीके से क्या कर सकते हैं, पिन कर सकते हैं। तो आज मैंने कुछ सेटिंग्स आपको बता दी हैं जो कि आप सभी के लिए अच्छे यूज़फुल रहेंगी। तो आज की वीडियो पे इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो उसी टॉपिक पे मैं आपके लिए लेकर आऊँगी। तो बाय बाय।